हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग भाई, दिस इज माय न्यू व्लॉग। और आज मैं हूँ मेंढखाल में। मैं मेंढखाल आया हुआ था 2 दिन से, शादियाँ वादियाँ चल रही थी तो इधर आ गया था। अब मैं जा रहा हूँ तो भाई अब मैं जा रहा हूँ मोरियाना, क्योंकि मोरियाना बगीचे में अपने वो जो हमारा धनौल्टी वाला सेब का बगीचा उधर जा रहा हूँ, क्योंकि मेरा कज़न है देहरादून वाला, मेरी बुआ का लड़का, वो आया हुआ है अपने 2 दोस्तों के साथ। तो उसने कहा कि अक्की हमें एडवेंचर करना है, जंगलों में एक दिन लाइक रहना है, तो वाला सीन है। तो उन्होंने कहा ठीक है। वैसे अभी वहाँ पे कोई भी नहीं है, चाचा वाचा नहीं है, कोई भी नहीं है, सिर्फ हमारा जो रमेश है गोरखा है वही वहाँ पे है और उसकी बीवी है बस। तो वो चलते हैं आज, उधर ही पार्टी करते हैं, खाते पीते आज एंजॉय करते हैं, देखते हैं आज कैसे अकेले में कैसे हम कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। मेन ये बात है, वो देखा जाएगा आज वहाँ। बाकी तो जब यहाँ ही इतनी ठंड है तो वहाँ तो बहुत ही भयंकर ठंड होगी। तो मैं तो अपनी 2-2 3-3 जैकेटें लाया हूँ। आज हम जा रहे हैं और क्या करना है, खाना भी आज खुद ही बनाना पड़ेगा, हर चीज़ खुद करनी पड़ेगी, क्योंकि ना चाचा है ना कोई भी है नहीं उधर, तो हेल्प करने वाला कोई नहीं है। तो देखते हैं। अब इसके जो भाई आ रहा है उसके दोस्तों का पता नहीं, वो गुजरात से आ रहे हैं, बहुत दूर से आ रहे हैं सिर्फ पहाड़ों में एंजॉय करने के लिए। तो देखते हैं उनके बस की होता है वहाँ रहना कि नहीं होता, वो ठंड से उनकी क्या हालत होती है। तो आज वही चेक करते हैं उनका पूरा सीन। भाई मैंने गाड़ी ना इसलिए रोकी है यहाँ पे साइड में, क्योंकि ना अगर आपको व्यू दिखा दिया, वो देखो हिमालय दिख रहा है एकदम सामने, बर्फ ही बर्फ पड़ी हुई, पूरे बर्फ के ग्लेशियर बने हुए पूरे ऊपर तक टॉप में एकदम। और रोड इतनी प्यारी है, बस यहाँ से मुझे अब ज्यादा से ज्यादा 10 मिनट लगना पहुंचने में। तो सीधा उनसे मिलते हैं, फिर उधर ही आगे ब्लॉग शुरू करेंगे। पहुंच चुका हूँ मोरियाना। ये देख लो, जैसे कि मोरियाना का टॉप आपको देखते हो, पूरा पहाड़ी पहाड़ दिख रहे हो और हमारे कचौड़ी देवता का मंदिर ऊपर है। एक सेकंड, ये थोड़ा ब्लर हो रहा है, मैं एक बार क्लीन कर देता हूँ। ये आ गया कज़न की गाड़ी में चलेंगे, मैंने अपनी गाड़ी लगा दी उधर। तो हमारे ब्रदर का नाम क्या है? अक्षय जी, अक्षय भाई आए हुए हैं। कहाँ से आए हो भैया? मैं गुजरात से। भाई देखो इतनी दूर से आए हमारा भाई, मेरा कज़न ही। तो पहले ब्लॉग में देखा होगा आपने, अमित भाई है, अरुण चौहान जी है, ये हिमाचल बेल्ट। तो भाई आज इन रिग वालों के साथ आज एंजॉय करते हैं। कहाँ गड्ढा खोदते क्या तो गाइस डोंट नो, क्या पता ये मेरे बगीचे में तेल निकाल दे तो मैं खरबोपति बनने वाला हूँ। तो इनको लेके जा रहा हूँ मैं, देखो क्या पता है मिट्टी उठा के बता देंगे इसमें तेल है कि नहीं है। तो लेट्स सी गाइस, जो भी होता है। तेरी गाड़ी से कुछ लेना है? हम सिर्फ 1 किलोमीटर अंदर आए हैं और भाइयों को टॉयलेट आ गया, जैसे कि भाई हमारे सुसु करने गया, वो छोड़ो। लेकिन ठीक है, हम तब तक यहाँ पे भाई एक पैक चलेगा यार, स्टार्टिंग 1 पैक से तो होनी चाहिए ना, क्योंकि ठंड बहुत है और यहाँ बिना पिए तो सर्वाइव ही नहीं कर पाएंगे। क्यों? तो डन है भाई, 1 पैक डन है। 1 पैक डन है। ओके, विस्की या वोडका? विस्की। ओके भाई, हमने अमित भाई को बोला था कि थोड़े प्याज ले आना और थोड़े टमाटर ले आना। भाई ले आया 5 किलो चिकन। और ये देखो पूरा सब्जियों का भैंस क्या जैसे यहीं बसना हो। हाँ भाई, क्या बताएं। तो भाई हाँ, चिक्की भी यहाँ खाने के लिए। तो भाई गाड़ी लगा दी अपनी पार्किंग पे, क्योंकि इसकी लंबी गाड़ी है, नेक्सा है, तो ये ऊपर ही लगेगी। नेक्सा वोट। हाँ तो भाई आए चौहान जी है। तो भाई इधर से अभी चलते ऊपर और फिर देखते ऊपर का सीन। सांसों को स्वच्छ कर रहे हैं अपने। और भाई हमारे यार बहुत सामान उठा के लाए हैं, पूरी सब्जियों का कट्टा भाई उठा के लाए हैं यार, मानना पड़ेगा। तो भाई हम फाइनली बगीचे में आ चुके हैं और मैं अब जा रहा हूँ 2 मिनट पहले अंडे उबालने के लिए। आंटी की थोड़ी हेल्प करूंगा, अंडे उबालूंगा। और इधर हम बारबेक्यू का, मतलब बारबेक्यू का नहीं, बॉन फायर का सेटअप इधर कर रहे हैं। इधर हमारा बॉन फायर चलेगा, रमेश लगा हुआ है बॉन फायर के लिए। ये है पूरा बॉन। ये रमेश भाई ने 1 सेकंड में हाथ तैयार कर दी। 1 मिनट में कपूर भी लाए दाई, हम कपूर भी हमारे पास। कपूर ला भाई। अरे दाई को कपूर की जरूरत नहीं है भाई, वो कपूर काम आएगा यहाँ पे, कभी ऑक्सीजन कम होगा सूंघने के। शुरू करते हैं अंडे की ट्रे से। ओ माँ। और ये हमारी मैडम है ना, क्या बनी? नो मैडम शर्मा जी। ये डाल दिया 2 3। और भाई साहब ये जो आग की फील है ना इसमें खाना खाने की, भगवान कसम मैं तो इस चीज़ के लिए मरता हूँ यार, कसम से मरता हूँ इस चीज़ को खाने के लिए। और आज हम बहुत चीज़ें लाए हैं, देखते हैं क्या क्या बना सकते हैं क्या क्या नहीं, फिर कल मॉर्निंग में देखेंगे क्या हो सकता है क्या नहीं। गाइस हमने शुरुआत कर दी है, हमने रमेश भाई ने बॉन फायर जला दिया हमारे लिए और हम ऐसे बैठे हुए हैं कि भाई मजा आ रहा है, सच बताना। नंबर 1। हाँ
एग्जैक्टली और हम यहाँ लाए हैं, अमित भाई हमारे लिए लाए हैं बकाड़ी रम एंड वो चल रही है और लाइक उनकी एक विस्की है वो चल रही है एक अलग, तो एंजॉय कर रहे हैं भाई सारे। तो भाई आज रात भर इधर ही रुकना है, बिल्कुल पक्की बात है। रुकेंगे पूरी रात। मुझे थोड़ी भैया की टेंशन है क्योंकि एक्चुअली भैया अल्कोहल नहीं लेते, तो इस वजह से मुझे थोड़ी प्रॉब्लम है लाइक। हाँ ठीक है डन। मुझे कह रहा मुझे भी ले चल गई रमेश भाई और बॉन फायर की आग के चक्कर में और लगा हुआ है। मेरा कनेक्ट लग जाएगी, अब लग जाएगी। अब लगी ना सीधा पीछे वाली लकड़ी में आग। अच्छा उसको क्या करें? तो भाई हो गया यूं कि हमने मंगाए थे उबले हुए अंडे और मैंने एक अंडा अंदर फेंक दिया था। मैंने कहा भाई जरा बारबेक्यू वाला ट्राई करते हैं, और ये देखो ये पूरा फट के बुड़ूम इतनी तेज आवाज आई और ये ऐसा पड़ी है, तो ऐसे खा के ट्राई करते हैं। और भाई देखो हम ऐसे जमीन पे रख के ऐसे ही खाते हैं, ये देखो ये हमारा सिस्टम बस। राइट हैंड तो नहीं लग रही? ओके पक्की बात है, एक नंबर मजा। डन मैन। हमारे लिए लाल मांस बनाया। लाल मांस उसे कहते हैं कि हम रमेश भाई के पास मटन होता है, तो जो मटन लाते हैं नीचे से रमेश भाई, तो उसे सुखा देते हैं, वो सुकुटी बन जाती है। तो वही आज लाल मांस खा रहे हैं। भाई कैसा लगा आपको फर्स्ट टाइम? अच्छा लगा? अमित भाई क्या टेस्ट है? बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चौहान जी एक नंबर है ना? सच बताना भाई यही मजे। और ये देखो माल अभी पड़ा, और अभी जो भाई लोग अमित भाई लोग चिकन विकन लाए हैं तो वो अभी बनेगा। तो भाई चिकन के लिए भी थोड़ी जगह बचा के रखना। बिल्कुल बिल्कुल। और भाई बॉन फायर चल रहा है और आपको टाइम दिखाऊं एग्जैक्टली लाइक क्या हो रहा है। ओ बाप रे बाप, ये देखो खुद ही देख लो भाई, 11 बजने में बस 20 मिनट बाकी हैं और इतनी पाला गिर रहा है, इतना पाला गिर रहा है, बट तब भी इन लोगों को मजा आ रहा है भाई फुल। तो भाई मुझे तो ये वाली रोटियां पसंद है, मैं तो बिल्कुल अपनी रोटियां जला के खाता हूँ, जैसे जल रही है अभी बिल्कुल कोयले में। और हमारी मैडम खाना बना रही है, अमित भाई ने शुरू कर दिया खाना और भाई ने भी शुरू कर दिया, और भाई आज फर्स्ट टाइम लाइक खा रहा है। और चौहान भाई तो खेल लगे हुए हैं, चौहान भाई का पूरा खाना लगा हुआ है। नहीं रहने दो, बस चलेगा। तो भाई इतना मजा आ रहा है। भाई इस रूम में कितनी गर्मी लग रही है सच बताना? अच्छा लग रहा है ना? गर्म ठंड तो लग रही है। और गाइस आप इन सबकी वो देख लो भाई, हम चाचा के रूम में आ गए हैं। एक्चुअली पता है क्या सीन हो गया कि चाचा के रूम में आए बट यहाँ भी लाइट नहीं है, और हम अंधेरे में सारे अपने फोनों की टॉर्च जला के काम कर रहे हैं और अपना बिस्तर बनाते हैं यहीं पे। 2 भाई मैं और अमित वहाँ सोएंगे और भाई दोनों चौहान भाई और भाई यहाँ सोएंगे इस बेड पे। तो देखते हैं। हाँ तो गद्दा लग रहा है तो बिछा देना। हाँ हद हो गई। तो फिर भाई ये सीन है, और बाहर का आप देख लो। हो गया अब? नहीं हुआ अभी तक, लाइट नहीं है रमेश। हाँ अब यहाँ चार्ज करो तो आपको और भाई ये देखो तो होगा। हाँ वो चल रहा है इसको, वो देखते हैं अभी क्या। और देखो ये देखो गाइस, टॉयलेट जाने के लिए ब्लैक लेबल जॉनी वॉकर की बॉटल रखी है। अरे कोई दिक्कत नहीं, आप टेंशन मत लो यार, अरे इतनी टेंशन मत लो। तो भाई हम आ गए अपने रूम पे, चाचा के रूम पे, और हम सारे बैठ गए सबसे कोने में हुआ। मैं तो ऐसे गुड मॉर्निंग गाइस। तो भाई हम लोग उठ गए और सुबह के बज रहे हैं 10 बज रहे हैं, हो गई है सारी तैयारियां शुरू हो गई है। भाई लोग मजा आया आपको सोते हुए? बहुत बढ़िया, अच्छा लगा। तो भाई अब सारे पैकिंग कर रहे हैं, जाते हैं रमेश के रूम पे, उधर चाय वाय पीते हैं और फिर देखते हैं आगे का क्या प्लान है। ये है गाइस सुबह का व्यू, पूरे बगीचे में। ये भाई हमारे टेंट में होते हैं। छुट्टियां ना लंबी लगेंगी अक्षय। हाँ छुट्टियां तुझे लगेंगी अब लंबी। तो गाइस अभी हम जा रहे हैं कचौड़ी देवता के दर्शन करने, क्योंकि मैं जब भी आता हूँ तो एक बार दर्शन के लिए जाते ही जाता हूँ। तो मेरे साथ भाई लोग भी चल रहे हैं, सारे भाई। और ये है सामने मंदिर, और ये है मंदिर का व्यू। सामने बर्फ के ग्लेशियर दिख रहे हैं भाई बड़े बड़े। नाश्ते में हमने क्या खाया था? अंडा और आलू की सब्जी। ये अमित का स्टाइल था बनवाने का कि ऐसे ऐसे बनाएंगे रोटी। तो नाश्ता हो गया, अब करते हैं नीचे की तैयारी, नीचे चलने की। भाई हम आ गए हैं गाड़ी में, अमित भाई करने लगे ड्राइव, दोनों भाई पीछे बैठे हैं। भाई टूर के मजे आ गए? फुल मजे फुल। तो भाई ठीक है गाइस, ये व्लॉग यहीं खत्म करते हैं। ओके बाय बाय, टेक केयर।